में आए हुए अतिथि शोर नहीं मचाया करते। तो यदि अतिथियों की अनुमति हो तो हम अपना कार्यक्रम प्रारंभ करें। पावन अवसर पर मैं विद्यालय के कार्यवाहक प्रधानाचार्य डॉक्टर अजय कुमार मिश्रा सर से और डॉक्टर पूर्णिमा श्रीवास्तव मैम से आग्रह करती हूँ कि वे मंच पर आए और चाचा नेहरू की तस्वीर पर माल्यार्पण करें। If you have the spirit to understand everything in a positive way,
you will enjoy each and every moment of your life, whether it is pressure or pleasure. So never give up, create and control your destiny. Thank you and Jai Hind. सत श्री अकाल, आदाब, नमस्ते एंड नमस्कार। मैं मिस्टर उपाध्याय उपस्थित हूँ विद मुख्य समाचार। सबसे खास अंदाज में और सबसे पहले विश यू ऑल अ वेरी हैप्पी चिल्ड्रंस डे। पूरे देश में 14 नवंबर को धूमधाम से मनाया जाएगा बाल दिवस। पूरे देश में 14 नवंबर को धूमधाम से मनाया जाएगा बाल दिवस, लेकिन छुट्टियों ने हमें आज मनाने में किया विवश। क्या बताओ जनाब, आज की राजनीति का हाल, पॉल्यूशन से परेशान है दिल्ली के सीएम केजरीवाल। देखते ही बन रहा है मोदी जी का टशन, देखते ही बन रहा है मोदी जी का टशन, क्योंकि चार राज्यों में आने वाले हैं इलेक्शन। चलिए जानते हैं खेल का हाल, चलिए जानते हैं खेल का हाल। टीम इंडिया ने वर्ल्ड कप में सत्ता कर रखा है बुरा हाल। मौसम का तो क्या ही कहना, आ गई है सर्दियां, बच के रहना। मिस्टर उपाध्याय कल भी रहेंगे इसी चैनल पर आपके साथ और सुनाएंगे खबरें खास खास। आइए अब आगे की खबरों के लिए चलते हैं मिस पूजा सिंह के पास। आपके शब्द थे काफी भावपूर्ण, अब संवाददाता पूजा सिंह से भी कुछ खबरें लीजिए सर। इस बड़ी ठंड की सुबह में चलते फिरे से हैं एपीएस वाराणसी के बच्चों को खासा कष्ट। दिल्ली सरकारी विद्यालयों में पॉल्यूशन के कारण 9 नवंबर से 19 नवंबर की छुट्टी है। अब कुछ बॉलीवुड लवादार खबरें। इंडिया के फर्स्ट फील्ड मार्शल सैम मानेकशॉ की बायोपिक का हो गया है ट्रेलर रिलीज। आप बनारस के जेएचवी आईपी सिग्रा और आईपी विजया में 1 दिसंबर को जाकर आनंद लीजिए प्लीज। अब कुछ खबरें शिक्षा जगत से। सीबीएसई अगले महीने जारी करने वाली है डेट शीट। सीबीएसई अगले महीने जारी करने वाली है देशी। यह सुन बुरा हाल है उनका जिनका समय खा गया एनडीए और नीट। जनता को पार्टी में राय यह कहना चाहती है कि पेट्रोल और डीजल के बढ़ रहे हैं दाम, पेट्रोल और डीजल के बढ़ रहे हैं दाम, फिर भी सड़कों पर है भारी जाम। धन्यवाद एंड हैप्पी चिल्ड्रंस डे इन एडवांस। Dedicated to our cherished little ones, our
day known as Children's Day. With immense pleasure and joy, firstly, I would like to wish you all a very happy Children's Day. Every year, on 14th of November, this auspicious occasion is celebrated as the birth anniversary of the first Prime Minister of India, Pandit Jawaharlal Nehru, because of his great love and affection for the children of the nation. He loved to interact with children and always liked to be among them. And so he was fondly called as Chacha Nehru due to his admirable love and affection for children in India. This day is celebrated with lots of respect and enthusiasm. Cabinet ministers and high officials gather at Shanti Bhavan to pay homage and tribute. A heartfelt tribute is paid to Chacha Nehru for his selfless sacrifices, encouraging deeds, and his affectionate love for the little ones. Chacha Nehru said that children are the future of the country, and for the welfare and progress of our country, we require young minds who can nurture a future pool of talents. This day is celebrated across the country with fun, frolic and enjoyment. Teachers across the schools together arrange stage shows to entertain children with fun-filled activities like dance, drama and crown shows. This day cannot be complete without reflection on the values and morals of Chacha Nehru. He emphasized that children have innocent hearts and they win the hearts of everyone with their acquitted and angel's smile. Thus, once again, I would like to wish you all a very happy Children's Day and let us celebrate this day with joy and appreciate the gift of childhood that has been bestowed upon us. Children are the future. Nurture them right. Children are the future. Nurture them right so that they be able to lead and lead the world towards life. Rone ki wajah na thi, na hasne ka bahana tha. Rone ki wajah na thi, na hasne ka bahana tha. Kyun ho gaye hum itne bade, isse achha to wo bachpan ka zamana tha. Thank you.
बहुत सुंदर मैम, आपने तो बच्चों के मन को छू लिया। आपका नृत्य पूरा हृदय स्पर्शी था। बच्चे बैठे बैठे वहीं से नृत्य कर रहे हैं, हम देख रहे हैं, सब इंडोर में है। बच्चों आप थोड़ा शांत हो जाओ, शायद कुछ ऐसा दिख जाए जो आपकी भी इच्छा पूरी कर जाए। व्यवस्था देखकर आप समझ ही जाएंगे कि क्या होने वाला है। आपकी भी जो कामना हो उसको मन में रख लीजिए, शायद आज मन्नत भी पूरी हो जाए। अभी आपके सामने विद्यालय के प्रतिभाशाली शिक्षक प्रस्तुत करने जा रहे हैं एक लघु नाटक। मैं मंच पर मीरा मैम को बुलाना चाहती हूँ कि वो आए और इस नाटक का संचालन करें। सभी बच्चों को बाल दिवस की शुभकामनाएं। प्रेम की घड़ी से चलती है ऊपर वाले की घड़ी, ले आई हूँ मैं आपको निर्भय बाबा के दरबार में। भक्ति की शक्ति जब होती है सच्ची तो स्वयं साक्षात प्रत्यक्ष दर्शन देते हैं ईश्वर। बाबा जी के दरबार में भी हुआ है कुछ ऐसा ही संगम श्रद्धा और विश्वास का। जी हाँ, बाबा जी हमेशा अपने भक्तों का कल्याण करते हैं और उनके दुखों को भर लेते हैं। तो आइए देखते हैं निर्भय बाबा का दरबार और वहाँ क्या तैयारी चल रही है। बाबा जी कहाँ हैं? अरे बाबा जी ध्यान करें, ध्यान। अरे बाबा जी ध्यान करें भाई, नहाना चाहिए। अरे तुम तो कह रहे थे कि बाबा जी ध्यान कर रहे हैं, वो तो स्नान कर रहे हैं। अच्छा वो सब छोड़ो, बताओ बाबा जी की स्पीच कहाँ है? बाबा जी की स्पीच वो तो ये वहाँ से फ्रूट चाट करके खा गए, लेकिन कहीं स्पीच भी तो नहीं खा गए। अरे भाई ये क्या किया तुमने, बाबा जी की स्पीच खा गए फ्रूट चाट रख कर? अब बाबा जी क्या बोलेंगे? खा लिया तो खा लिया, इसमें क्या हो गया? वैसे भी बाबा जी कुछ भी बोल देते, बाबा जी का क्या है? वैसे भी तुम ज्यादा बोलो मत, 2 महीने की सैलरी नहीं मिली अभी तक। अच्छा अच्छा कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, ये सब छोड़ो, बाबा जी का दरबार का समय हो गया है, दरबार लगाना है, चलो चलो चलो। होशियार खबरदार, बाबाओं के बाबा श्री निर्भय बाबा पधार रहे हैं। मन से शांति बना करके प्रवचन को सुनो, कृपा बरसे कि सबके ऊपर ध्यान रखो। तो ये जीवन जो है, जीवन ये जीवन तो, अरे बाबा जी प्रवचन करना है, प्रवचन गाना नहीं। तो ये इस जीवन में आपको भांति भांति के लोग मिलेंगे, भांति भांति के लोग मिलेंगे। कुछ तो ऐसे होंगे, कुछ बहुत ही ऐसे होंगे, और ये आपको अपने आप को विचलित नहीं करना है, संयम में अपने आप को रखना है, कंट्रोल में रखना है। इस जीवन में मनुष्य अपने आप को कंट्रोल में रखे,
स्वर्ग लोक गच्छामि इत निर्भय बाबा स्मरामि। बाबा जी की, बाबा जी की। तो मैं कह रहा था कि क्रोध, क्रोध ऐसी चीज है जो मनुष्य को, जो मनुष्य को जो है खा सकती है। क्रोध को अपने कंट्रोल में करना चाहिए, क्रोध के कंट्रोल में नहीं होना चाहिए। आबार अतः आप लोग को चाहिए क्रोध को कंट्रोल। आबार क्या दा दा खराब हो गया है। बनाए देते तो अच्छा रहता। हम पंखा बनाएंगे? हाँ। अरे मखर हो गया। आप पहले तो पीजी मिस्त्री का ही काम करते थे। अरे काम चला नहीं करते। अरे कहाँ से लिया इसको? हाँ तो मैं कह रहा था कि क्रोध, क्रोध जो है मनुष्य को बहुत ही परेशान करता है। अपनी समस्याएं बाबा जी से पूछे। जल्दी बुलाओ निर्भय बाबा की जय हो। बाबा मैं बहुत परेशान हूँ। अच्छा दुनिया परेशान है बेटा, कोई दिक्कत नहीं है, बोलो। बाबा मेरी नौकरी नहीं लग रही है। एक नौकरी लगी थी वो भी कंपनी ने धक्का देकर भगा दिया। ओहो तो बेटा तुम ध्यानवान करते हो? कुछ करते हैं बाबा, जो ही ध्यान करते हैं नींद आने लगती है। नींद आने से क्या होता है? 24 घंटे में 30 घंटे तो मैं सोया ही रहता हूँ। अब देखो मैं सोया ही हूँ, मुझे नींद ही आई, कोई दिक्कत नहीं है। कोई उपाय करिए बाबा। अच्छा उपाय करिए बताए। ऐसा करो कि शेयर मार्केट में ना जितना पैसा है सब लगा है। जी बाबा। पूरा ही नींद भाग जाएगी, समझ गए? जी बाबा। अच्छा बताओ अकाउंट में कुछ पैसा ऐसा है तुम्हारे? हाँ बाबा। कितना? 20 रुपये। दैट्स वेरी गुड। तब तो तुम्हारा सोए रहना ही सही। क्या सो बेटा? बाबा कुछ करिए बाबा। अच्छा अच्छा बना लू बना लू, मैं बताता हूँ मेरी जाता है। बैठा बैठा। तो ऐसा करो 20 लाख रुपया किसी से भी उधार ले लो। बड़े बड़े साहब लोग बैठे हैं आगे, जिसका आप लोगों को 20 लाख रुपया उधार ले लो और उसके पास सारा पैसा जो है ना ऐसा शेयर मार्केट में लगाओ जो कंपनी डूब गई हो और डूब रही हो वही में पैसा लगा। ठीक बाबा। फिर उसके बाद तो जीवन भर मरते तब तक नींद नहीं आएगी तुमको, उसी समय नींद आएगी। ठीक है बेटा? आशीर्वाद। जियो बाबा की। बाबा की। निर्भय बाबा को कोटि कोटि नमन। आशीर्वाद बेटा। बाबा बहुत परेशान हूँ। अच्छा परेशान दुनिया है बेटा, कोई बात नहीं। तभी तो सरकारी नौकरी भी लग रही, आज 5 साल हो गए। सरकार परीक्षा तो कराती है पर दो दो साल रिजल्ट ही नहीं निकालती। अब तो बस आपकी कृपा है बाबा। अच्छा अच्छा ये हमें कचौड़ी की सुगंध आ रही है, पता नहीं क्यों। अच्छा ये बताओ तुम कचौड़ी कभी गई हो कि नहीं? बनारस से बहुत मशहूर है, गई हो? नहीं नहीं जाओ आज ही कचौड़ी गली जाओ, अब खूब छक के कचौड़ी खाओ और सबको कचौड़ी खिलाओ। देखो कृपा बरसेगी, तुरंत सरकारी नौकरी का लेटर आएगा बेटा। आशीर्वाद। बैठ जाओ। बाबाओं की बाबा की। नेक्स्ट नेक्स्ट। बाबा जी की। बाबा की जय। नेक्स्ट बाबा। हाँ क्या बोलो बेटा? सब बर्बाद हो गया। अरे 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 बहुत दूर से आया हूँ बाबा। अच्छा अच्छा क्या हुआ? तुम तो लग रहा पूरा तबाह हो गए। सब खत्म हो गया बाबा।
हाँ मैं तुरंत में देख करके तुम खत्म हो गए हो, कुछ तो करना पड़ेगा तुम्हारे लिए बेटा। पूरा खत्म हो गया बाबा। हाँ क्या खत्म हो गया बाबा, आगे बोलो। डाटा मोबाइल का। अच्छा तो देख रहा था आगे नहीं, डाटा खत्म। डाटा खत्म हो गया, क्या करूँ बाबा। पान वान खाते हो? पान तो नहीं खाता हूँ बाबा, सुबह खाया था छोड़ दिया फिर। अरे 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 तुम ऐसा करो, आज ही जो है पांच बीना मगही पान लगवा करके ये जो अमीर लोग बैठे हैं ना इनको खिला दो। अब पूरी कृपा पैसे की बेटा भी आएगा बेटा, अब बात भी करोगे चलता रहेगा सब। पैसा बाबा पान का कैसे दे तो भरा हो जाता है। पैसा हम सबसे लेते हैं या वहीं से पैसा ना बना कहाँ से आ जाते हैं सर, कहाँ से आ जाते हैं भाई यार। निकलो नहीं, निकलो निकलो देख के पता नहीं ना। अगला भाग अपना समस्या पूछे। एक कौन है भाई? हेलो हेलो जुमे
कत्ल क्या था, कातिल कौन था, ये हमसे ज्यादा तुम जानते हो। और रही इतिहास की बात, ये ठाकुर राजेश्वर सिंह इतिहास बताता नहीं, इतिहास लिखता है, इतिहास बनाता है। इतिहास गवाह है कि ठाकुर राजेश्वर सिंह ने जब दोस्ती की तो अफसाने लिखे जाते हैं, और जब दुश्मनी की तो तारीख ही लिखे जाते हैं। गैंडा स्वामी ये बहुत कमांडोज हैं, बड़े खतरनाक है, पत्ता हिलने के पहले पेड़ काट देते हैं, तो खामोश रहो और हिलो डुलो मत। अच्छा हुआ कर्नल साहब आप आ गए। वीर सिंह से कहिए कि शेर को सांप और बिच्छू काटा नहीं करते, दूर से निकल जाते हैं। और वीर सिंह हम खैरात नहीं रहते, वीर सिंह हम तुम्हें मारेंगे और जरूर मारेंगे, लेकिन बंदूक भी हमारी होगी, गोली भी हमारी होगी और वक्त भी हमारा होगा। थैंक यू।
बच्चों शांत रहोगे तभी बाबा की कृपा बरसेगी। सुना है ना आप लोगों ने, बाबा की कृपा चाहिए ना? आप लोगों ने अभी सुना या समझ आया ना? आपके टीचर्स केवल अच्छा पढ़ाते ही नहीं, अच्छा गाते भी है, लेकिन यह सुर अधूरा है जब तक संगीत के सुरताल हमारे बीच आ करके कुछ पंक्तियां न सुना जाए, अपने कुछ गीत न सुना जाए। तो मैं मंच पर आमंत्रित करती हूँ सुरों के सुरताल संतोष मिश्रा। सभा में उपस्थित सभी को मेरा गर्भवत प्रणाम और बच्चों को मेरा प्यार। आज के शुभ दिन की आप सभी को शुभकामनाएं। स्वस्थ ना होने के कारण मैं गा नहीं पा रहा, लेकिन दो लाइन मुझे कहा गया है और मेरी दिली इच्छा होती है कि मैं आपके बीच कुछ ना कुछ कहता रहूं, बोलता रहूं, चाहे डिसिप्लिन के लिए हो, चाहे अच्छी बातें के लिए हो, चाहे गीत के संदर्भ में। दो लाइन आपके बीच जो काफ़ी मायने रखती है, ये लाइनें हमारे जीवन में, आप इसे ध्यान से सुने। वो गीत के रूप में मधुबन खुशबू देता है, सागर सावन देता है, जीना उसका जीना है, जोरों को जीवन देता है, मधुबन खुशबू देता है। बस यही तो लेना फिर। थैंक यू। धन्यवाद सर। कहते हैं जहां न पहुंचे रवि वहां पहुंचे कवि। कवि की सोच इतनी प्रबल होती है कि वह सूर्य से भी आगे निकल जाता है। तो बच्चों हमारे बीच से कुछ शिक्षक अपने कवित्व की प्रतिभा बिखेरने आ रहे हैं। मैं मंच पर आमंत्रित करती हूँ रमाशंकर उपाध्याय सर, अजय चतुर्वेदी सर और वंदना वेल्स मैम। बच्चों जैसा कि आप सभी प्राइवेट ट्यूशंस लेते हैं और यहाँ मेरे सामने कुछ पेरेंट्स बैठे हैं जो ऐसा मानते हैं कि बच्चों के लिए प्राइवेट ट्यूशन बहुत ज़रूरी है, लेकिन मैं कुछ अलग सोचता हूँ। मेरा ये मानना है कि प्राइवेट ट्यूशन नहीं, सेल्फ स्टडी ज़्यादा ज़रूरी है। इसी पर मैंने एक ह्यूमरस कविता इंग्लिश में लिखी है, ये ना तो हिंदी में है और ना ही इंग्लिश में, ये इंग्लिश में है। तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आप लोग पेरेंट्स भी और बच्चे भी इससे अपने आप को कनेक्ट कर पाएंगे। हर पेरेंट अपने बच्चे को टॉपर बनाना चाहे, हर पेरेंट अपने बच्चे को टॉपर बनाना चाहे, इसीलिए वो खोज खोज कर ट्यूशन टीचर घर लाए, इसीलिए वो खोज खोज कर ट्यूशन टीचर घर लाए। लेकिन ना ही पेरेंट्स को और ना ही बच्चों को सेल्फ स्टडी का इम्पोर्टेंस इन्हें समझना आए, सेल्फ स्टडी का इम्पोर्टेंस इन्हें समझना आए। नए नए ट्यूशन टीचर को देख बच्चा घबराए, नए नए ट्यूशन टीचर
सर को देख बच्चा घबरा है, लेकिन फिर भी ना ही पेरेंट्स को और ना ही बच्चों को सेल्फ स्टडी का इम्पोर्टेंस इन्हें समझना आए। रोज रोज पकवान बनाकर मास्टर जी का भोग लगाए। पेरेंट्स सोचते ना मास्टर जी को बढ़िया रोज खिलाओ तो बच्चे को अच्छा पढ़ाएंगे। रोज रोज पकवान बनाकर मास्टर जी को भोग लगाए, फिर भी मनचाहा रिजल्ट बच्चे का ना आए। फिर भी मनचाहा रिजल्ट बच्चे का ना आए। लेकिन फिर भी ना ही आप लोगों को ना ही आपके पेरेंट को सेल्फ स्टडी का इम्पोर्टेंस इन्हें समझ ना आए। अब जब भी पीटीएम होती है तो पेरेंट्स आके बोलते हैं कि इसके चार चार ट्यूशन लगवा रखे हैं फिर भी इसके मार्क्स नहीं आते। तो मेरी अगली लाइन है उसी के बारे में। हर पीटीएम में वो बोले, हर पीटीएम में वो बोले चार चार ट्यूशन लगवाए, फिर ना जाने इसने अपने मार्क्स कहाँ गवाए। फिर ना जाने इसने अपने मार्क्स कहाँ गवाए। लेकिन फिर भी ना ही इन पेरेंट्स को और ना ही इन बच्चों को सेल्फ स्टडी का इम्पोर्टेंस इन्हें समझना आए। आज सुनो हो सकता है, आज सुनो हो सकता है मिस्टर उपाध्याय की सलाह काम आ जाए। आज सुनो हो सकता है मिस्टर उपाध्याय की सलाह काम आ जाए। कर लो सेल्फ स्टडी, कर लो सेल्फ स्टडी ये पैसा समय बचाए। कर लो सेल्फ स्टडी ये पैसा समय बचाए। मन से अगर करो पढ़ाई, मन से अगर करो पढ़ाई तो पूरे मार्क्स आए। अभी क्या करना है, सेल्फ स्टडी का इम्पोर्टेंस सभी को समझ अब आए। सेल्फ स्टडी का इम्पोर्टेंस सभी को समझ अब आए। थैंक यू। तो देखो बच्चों, इस संसार में दो तरीके के लोग होते हैं, सांसारिक जैसे हम आप लोग और एक संत लोग। सबकी अपनी इच्छाएं हैं, सांसों की सीमा निश्चित है, इच्छाओं का अंत नहीं। सांसों की सीमा निश्चित है, इच्छाओं का अंत नहीं, और जिसकी कोई इच्छा ना हो ऐसा कोई संत नहीं, ऐसा कोई संत नहीं। हम अपने बातों को बिना बताए भी सामने वालों को समझा सकते हैं, ध्यान सुनिएगा। डॉक्टर कुमार की विश्वास की पंक्तियां हैं, जो मैं या तुम समझ ले वो इशारा कर दिया मैंने, जो मैं या तुम समझ ले वो इशारा कर दिया मैंने, कि मैं अपने गीत गजनों से उसे पैगाम करता हूँ। ध्यान सुनिएगा, कि मैं अपने गीत गजनों से उसे पैगाम करता हूँ, उसी की दी हुई दौलत उसी के नाम करता हूँ, उसी की दी हुई दौलत उसी के नाम करता हूँ। जब कभी भी आप अकेले हो, बहुत परेशान हो और समझ नहीं आ क्या करें, तो दो पंक्तियां हैं। हवा का काम है चलना, दिए का काम है जलना। हवा का काम है चलना, दिए का काम है जलना। वो अपना काम करती है, मैं अपना काम करता हूँ। वो अपना काम करती है, मैं अपना काम करता हूँ। जो मैं या तुम समझ ले वो इशारा कर दिया मैंने। और सुनिएगा, कि पनाहों में जो आया हो तो उस पर वार क्या करना, पनाहों में जो आया हो तो उस पर वार क्या करना। जो दिल हारा हुआ हो तो फिर अधिकार क्या करना। और ध्यान सुनिएगा, मोहब्बत का मजा तो डूबने की कसम
कसमें है जो मालूम गहराई तो दरिया पार क्या करना, जो मालूम गहराई तो दरिया पार क्या करना। और सुनिए, हम लोगों के पीछे भागते हैं पर ऐसा नहीं करना है। करना क्या, देखिए, किनारा करने वालों से किनारा कर लिया मैंने, किनारा करने वालों से किनारा कर लिया मैंने, लहर है हौसला है रब और दुआएं हैं, भरोसा बस तुम्हारा था तुम्हारा कर लिया मैंने, जो मैं या तुम समझ ले वो इशारा कर दिया मैंने। आगे सुनिएगा, उसके दिल की मायूसी जहां से हो गुजरी है, हमारी सारी चालाकी वहां पर खो के गुजरी है, तुम्हारी और मेरी रात में बस फर्क इतना है, तुम्हारी खो के गुजरी है हमारी रो के गुजरी है, तुम्हारी खो के गुजरी है हमारी रो के गुजरी है, जो मैं या तुम समझ ले वो इशारा कर दिया मैंने। लास्ट दो पंक्तियां हैं, ध्यान सुनिएगा, कौन हमेशा भी जीता रहा है जो चाह सब कुछ मिलता रहा है, बेमन भी इंसान को रहना होता है, कठिन समय धीरे छटता है, कठिन समय धीरे छटता है, धीरज भी मन से हटता है, लेकिन रोना कहाँ सही है, खोना पाना कहाँ नहीं है, बेमन भी रहना होता है, हंसकर सब सहना होता है, कोई पूछे कैसे हो अच्छा हूं कहना होता है, बेमन भी रहना होता है, मेहनत भी हारा करती है खोया और पाया करती है, कभी कभी बादल की बदली सूरज पर छाया करती है, लेकिन नहीं रखते निराशा ना स्वयं को प्यासा, यूं ही जीवन रहता है हंसकर सब सहना होता है, कोई पूछे कैसे हो अच्छा हूं कहना होता है। अंतिम लाइन, जो करना था करना पाए, बेटा बड़े बच्चों के लिए, जो करना था करना पाए, जो बनना था बनना पाए, नहीं आस का दीपक कोई कोई कैसे रात बिताए, नहीं आस तो मर जाओगे, बोलो मरकर क्या पाओगे, ऐसे भी रहना होता है, बेमन भी रहना होता है, हंसकर सब सहना होता है, कोई पूछे कैसे हो अच्छा हूं कहना होता है। बहुत बहुत धन्यवाद। आप सभी बच्चों को बाल दिवस की बहुत सारे शुभकामनाएं, और ये जो मैं छोटी सी कविता आपके सामने पढ़ने जा रही हूँ ये श्री हरिवंश राय बच्चन जी की है और बहुत मोटिवेशनल है, और जैसा आप सब जानते हैं जीवन में सफलता असफलता लगी रहती है पर हमें अपनी हिम्मत नहीं हारनी है। लहरों से डरकर नौका पार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, नन्ही चींटी जब दाना लेकर चलती है चढ़ती दीवारों पर 100 बार फिसलती है, मन का विश्वास रगों में साहस भरता है, चढ़कर गिरना गिरकर चढ़ना ना अखरता है, आखिर उसकी मेहनत बेकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, डुबकियां सिंधु में गोता खोर लगाता है, जा जा कर खाली हाथ लौट कर आता है, मिलते नहीं सहज ही मोती गहरे पानी में, बढ़ता दुगना उत्साह इसी हैरानी में, मुट्ठी उसकी खाली हर बार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, असफल था
एक चुनौती है, स्वीकार करो। कभी कभी हमारे लाइफ में फेलियर्स होते हैं तो हमें उसको स्वीकार करना चाहिए। हमेशा हर समय सफल नहीं हो सकते, असफलता एक चुनौती है, स्वीकार करो। क्या कमी रह गई, देखो और सुधार करो। जब तक ना सफल हो, नींद चैन को त्यागो तुम। संघर्ष का मैदान छोड़कर मत भागो तुम। कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती। थैंक यू। Very motivational, ma'am. Now let's move on towards our next performance. Dance is the joy of movement and the heart of life. There are shortcuts of happiness and dance is one of them. So here we have Miss Shivangi, ma'am, who will enthrall us with her mesmerizing dance performance. Thank you.
class. That was absolutely a stunning performance. Now, I request Dr. Purnima Srivastava ma'am to escort our officiating principal sir to kindly step up on the stage to say a few words on the occasion. You all a very happy Children's Day. First of all, my best compliments to all the teachers for putting up such fantastic show before us. Dear children, I am sure that you all must have enjoyed the show put up by the teachers before you on the occasion of Children's Day. The childhood is the most fun and a memorable time in anyone's life. It's the first stage of life which we enjoy in whatever way we like. Besides this, in the time that shape up the future, the parents love and care for their children and the children do the same too. Moreover, it's golden period of life in which we can teach children everything. The memories of childhood ultimately become the lifelong memory. It always be a smile on our face. Only the world knows the real value of childhood. So I would like to achieve you to live your life to the fulfill and enjoy your childhood. But at the same time, you should not forget positive way. Focus more on learning different skills. Be creative. Let your mind flourish with innovative ideas. My dear, in the life, you have to think the some positive thoughts which is given by the some scholars. Eat better, think better, and have business. Kabhi bhi jeevan mein darna nahi chahiye. Chunautiyan chahe jitni bhi kathin ho. उसको फेस करना चाहिए. जीवन में उतार चढ़ाव आएंगे, सफलताएं असफलताएं लगेंगी, लेकिन हम जीवन के हर मोड़ पे शिक्षक टीचर्स आपको मोटिवेट करने के लिए, आपको सही रास्ता दिखाने के लिए हमेशा तैयार रहेंगे. वंस अगेन आई वुड लाइक टू कॉन्ग्रेचुलेट ऑल द टीचर्स फॉर देयर सक्सेसफुल शो एंड विश ऑल माय लवली चिल्ड्रन very cheerful Children's Day. Thank you so much. Of the nation and the citizens of tomorrow. With this, we have also reached the end of our program. So children, we wish you once again a happy Children's Day. Now, please maintain the discipline and move back to your classes.